प्रकृति के पास हमें हैरान करने के लाखों तरीके हैं। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे जीव से जो दिखता तो किसी प्राचीन डायनासोर जैसा है, लेकिन इसकी आदतें बेहद अनोखी हैं। ये है मरीन इगुआना, दुनिया की एकमात्र ऐसी छिपकली जो समुद्र के पानी में तैर सकती है। गैलापागोस द्वीपों पर पाई जाने वाली ये छिपकलियां भोजन की तलाश में गहरे समंदर में गोता लगाती हैं। इनका पसंदीदा खाना है समुद्र की चट्टानों पर उगने वाली हरी और लाल काई यानी एल्गे। लेकिन समंदर के खारे पानी में घंटों रहने की वजह से इनके शरीर में बहुत सारा नमक चला जाता है। अब सवाल ये है कि ये इतने नमक को पचाती कैसे होंगी। यहीं पर आता है प्रकृति का सबसे गजब का मैकेनिज्म। जब इनके शरीर में नमक की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाती है तो ये उसे एक जादुई तरीके से बाहर निकालती हैं। ये छिपकलियां अपने नाक से नमक की छींक मारती हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। इनके सिर के पास एक खास ग्लैंड यानी ग्रंथि होती है जो खून से अतिरिक्त नमक को अलग करती है और फिर ये उसे नाक के जरिए तेज फुहार की तरह बाहर ब्लास्ट कर देती हैं। बार बार इस तरह नमक को छींकने की वजह से अक्सर इनके सिर पर सफेद रंग की नमक की एक परत जैसी जम जाती है जो किसी मुकुट की तरह दिखती है। ठंडे समंदर से बाहर आने के बाद ये काले पत्थरों पर बैठकर घंटों धूप सेकती हैं ताकि अपने शरीर का तापमान वापस बढ़ा सकें। समंदर की लहरों के बीच जिंदा रहने और खुद को ढालने की ये कला वाकई बेमिसाल है। खारे पानी को शरीर से निकालने का ये स्नीजिंग सॉल्ट तरीका इन्हें इस धरती का सबसे अनोखा जीव बनाता है। प्रकृति के ऐसे ही और भी मजेदार रहस्यों को जानने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।